अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज का व्लॉग है मेरा केरला में लास्ट डे। तो हम लोग कल अभी चले जाएंगे, वो भी मैं शूट करूंगी ट्रैवलिंग व्लॉग। और अगर अभी तक मेरे चैनल को अपने लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। हाँ, ये गेटअप मैं लास्ट डे तो मम्मी का साड़ी पहन के फोटो शूट कर रही हूँ, बिकॉज बाद में पहनने नहीं मिलेगा। तो मिलते हैं थोड़े टाइम बाद पैकिंग के टाइम। सो गाइज, ये बना रही है मम्मी मेडिसिन, कफ के लिए मेडिसिन है। तो यहाँ पे जिंजर, काली मिरी और ब्लैक पेपरमिंट और कलौंजी को इसको भूनने के लिए अराउंड 15 से 20 मिनट स्लो आंच पे छोड़ दिया था। स्लो आंच पे नहीं, चूल्हे पे रखा है। तो उसको ये तुलसी के पत्ते डाल दिए इसमें। तो ये भूनने के लिए अराउंड 10 से 20 मिनट तक मम्मी ने रख दिया था। मैं क्वांटिटी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। सो ये अच्छे से भून गया है, ये ड्राई भी हो गया है और ये ठंडा होने के बाद इसको अभी ब्लेंड कर लेंगे। सो ये नॉर्मल पचेरी राइस मतलब नॉर्मल राइस था, इसको अच्छे से भून लिया है, भून के सब ब्राउन कर लिया है। तो अभी ये सबको कर लेंगे ब्लेंड। तो अभी ये ब्लेंडर जार में डाल दिया है राइस, इसको ब्लेंड कर लिया, इसको छान के अच्छे से ले लेंगे। सो छानने के बाद इसमें अभी डालेंगे बाकी का जो राइस है, उसमें भी डालेंगे ब्लैक पेपर और वो सब जो भून लिया था पहले। तो वो भी सब छान के ले लेना है, इसको अच्छे से बारीक ब्लेंड करके फाइन ब्लेंड करना है एकदम। सो ये है खड़ी शक्कर। तो ये खड़ी शक्कर को भी अच्छे से पीस लेंगे, फाइन पेस्ट बना मतलब फाइन पाउडर बना लेंगे इसको। और सब पेस्ट के हो गया है तो इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मेडिसिन बिल्कुल रेडी है गाइस। ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, काढ़े से मतलब 10 गुना ज़्यादा इफेक्टिव है। अगर ये आप 1 स्पून भी लेते हो तो आपका गला ठीक होने लगता है। बहुत अच्छी मेडिसिन है, आप भी घर पे इजीली बना सकते हो, बहुत सस्ता है। सो मम्मी के साथ लास्ट वीडियो है आज। अभी फिर दिसंबर में जब आऊंगी तभी बनाऊंगी वीडियो मम्मी के साथ। तो मम्मी बना रही है हम लोग के लिए मेडिसिन। साइड आई मम्मी सुबह से रो रही है, बहुत रो रही है मेरे और सलाउद्दीन के लिए। सलाम अलैकुम। मेडिसिन तो मम्मी जो मेडिसिन बना रही है वो कफ के लिए है। सर ऐसे इमेज मेरे चैनल पे डालने वाली हूँ। सॉरी, मैं और मम्मी सुबह से थोड़ा इमोशनल हो रहे बिकॉज अभी फर्स्ट टाइम 4 मंथ मम्मी के साथ स्पेंड किया है और अभी जाना है कल। मम्मी रो रही है और मुझे भी रुला रही है। स्टॉप कराएंगे मम्मा, हम लोग जा रहे हैं इसलिए मम्मी रो रही है। इन्हें माँ सब देखेंगे आप रो रहे हो। सो पूरा मैस से मैं कर रही हूँ, पूरा पैकिंग कर रही हूँ, पूरा मैस से अभी स्टार्ट कर रही हूँ फटाफट पैकिंग करके। फिर मैं बनाऊंगी पायसम। आज लास्ट डे तो कुछ मीठा बना रही। सो देखो, ये पूरा मेस पड़ा है, मैंने सब मेस कर दिया था। फोटो शूट करना था तो मुझे मेकअप वेकअप सब इधर उधर निकाला था, तो फुल मेस हो गया था। मैंने फाइनली पूरा पैकिंग कर लिया है। 2 दिन मैंने पहले एक्चुअली पैकिंग कर लिया था, बट मुझे मेकअप वगैरह सब अंदर रखा था शूट के लिए, तो मैंने सब निकाल के पूरा खुद से मेस किया। तो अभी पैकिंग हमारा कंप्लीट हो गया है। सर लास्ट डे और मैं निकाल रही हूँ मेहंदी। मुझे मेहंदी निकालना बहुत पसंद है, मेरी सिस्टर ने बहुत अच्छी मेहंदी निकाल दी है। तो चलिए, मैं मेहंदी कभी मिस नहीं कर सकती। अभी केरला में हूँ और घर पे ही रहना है तो। और ये हाथ पे मैंने खुद निकाला था, चली गई है अभी पूरी। तो हम लोग अभी रेडी हो गए हैं और अभी हम लोग निकलेंगे। ऑटो आएगा बाहर थोड़े टाइम में, फिर हम लोग निकलेंगे एयरपोर्ट के लिए। तो मिलते हैं थोड़े टाइम बाद। और एक बात, मैंने पायसम का रेसिपी बोला था बट पायसम बनाया भी और ख़त्म भी हो गया था। मुझे शूट करने का मौका ही नहीं मिला क्योंकि लास्ट डे था तो बहुत बिजी थी मैं, तो मुझे टाइम ही नहीं मिला। वैसे पायसम की रेसिपी मैंने तो शेयर की है मेरे चैनल पे।
तो हम लोग अभी कैलिकट एयरपोर्ट पहुंच गए हैं। तो अभी यहाँ पर ये पूरा सैनिटाइज करेंगे बैग एंड ऑल। तो यहाँ पे सैनिटाइज़र के लिए भी अलग से लोग हैं कैलकटा एयरपोर्ट पे। तो ये कर दिया है पूरा सैनिटाइज। अभी हम लोग जाएंगे हेल्थ चेकअप पे। सो ये है हेल्थ चेकअप काउंटर। तो यहाँ पे आरोग्या ऐप वो लोग चेक करते हैं कि क्या स्टेटस है और फिर लोग टेम्परेचर चेक करेंगे। तो यहाँ पे अभी टेम्परेचर चेक करेंगे लोग हमारा। आज संडे बट एयरपोर्ट पे कोई नहीं है, ज़्यादा खाली है, कम लोग हैं। सो ये आरोग्या ऐप है, इसको साइन आउट कर लिया। तो ये टेम्परेचर चेक करके हो गया। अभी हम लोग जा रहे दूसरे काउंटर पे सिक्योरिटी चेक के लिए। सो ये बोर्डिंग पास के लिए हम लोग प्रिंट आउट ले लेंगे। बहुत प्रिकॉशंस ले रहे पूरे स्टाफ, अच्छा है, मतलब आप ट्रैवल कर सकते हो सेफली। सो हम लोग को बोर्डिंग पास मिल गया है। यहाँ पे बोर्डिंग पास का चेकिंग हो रहा है, हम लोग खड़े सिक्योरिटी के यहाँ। तो हमारा हेल्थ चेकअप भी हो गया, सैनिटाइज भी हो गया और बोर्डिंग पास का भी प्रिंट आउट मिल गया। अभी लगेज काउंटर पे जाएंगे, उसका केजी एंड ऑल सब। तो यहाँ पे हम लोग को एयरपोर्ट से किट मिला है, मास्क है उसमें और सैनिटाइज़र वगैरह है, जो पहन के एयरपोर्ट पे फ़्लाइट में जा सकते हैं। अदरवाइज़ वो लोग अलाउ नहीं करते फ़्लाइट में बैठना। तो हम लोग जा रहे हैं अभी चेकिंग करने फ़्लाइट में। और यहाँ पे लोग ने ऐसा रूल रखा है, जो मिडल में बैठेगा उसको पीपी किट देंगे पहनने के लिए, ताकि आजू बाजू में प्रॉब्लम ना हो। तो ये बहुत अच्छा है, फ़्लाइट का सिस्टम इन लोगों ने रखा है। सो हम लोग बैठ गए, अभी स्टार्ट करें जर्नी। मोस्टली अगर ज़्यादा टिकट्स नहीं बुक हैं तो बीच का जो सीट है वो खाली ही रखा है, वो बुक ही नहीं किया है। साइड से ही सीट्स लोग दे रहे हैं फ्लाइट में। इट्स अ गुड थिंग।
सो हमने लैंड किया है अभी बैंगलोर एयरपोर्ट और ये है बस जो हमें एयरपोर्ट तक ड्रॉप करेगी। हम लोग अभी बैंगलोर एयरपोर्ट पहुंच गए। डायरेक्ट फ्लाइट नहीं था, बैंगलोर से आना था। तो मैं जा रही हूँ अभी कुछ खाने के लिए। चलते, आई थिंक बंद है। सो फाइनली वी रीच्ड मुंबई और ये है हमारा प्यारा मुंबई नगरी। सो हम मुंबई एयरपोर्ट पहुंच गए हैं अभी जस्ट। तो हम लोग अभी जा रहे हैं बाहर। सो हम लोग गेट से बाहर आने से पहले उन्होंने हमारे हाथ पे होम क्वारंटाइन का स्टैम्प भी मारा था, वो मैं शूट नहीं कर पाई जल्दी जल्दी में। हम लोग अभी कैब में बैठ गए और अभी जा रहे हैं घर। सो अगर आपको मेरा आज का ब्लॉग अच्छा लगा तो मेरे ब्लॉग को लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना और क्या करना, फॉलो करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, लाइक करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय।